हेलो गाइस, वेलकम बैक बाय न्यू अनदर ब्लॉग। तो फिर से आज एक ब्लॉग बना रहे हैं अपन। तो आज सारे दिन की बारिश हो रही है, तो अपन चलते हैं अभी बाहर। थोड़ा शाम का टाइम है लेकिन गाड़ी से चलेंगे, अभी भी बारिश हो रही है। चलते थोड़ा इन्जॉय कमेंट करने के लिए, आज थोड़ा इन्जॉय करते हैं दोस्तों के साथ। अपन क्या थोड़ा बाजार में चले जाएंगे, गाड़ी आ रही है अपने को लेना। खोलना पानी चौकिया अंदर, पानी चौकिया कहीं। हेलो गाइस, हम है और हमारे दोस्त है और हम आज पार्टी कर रहे हैं। गाइस आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड फॉलो कीजिए। सब्सक्राइब ओनली। भाई बहुत मेहनत कर रहा है और गाइस आप सपोर्ट कीजिए। ब्लॉगिंग क्रेजी ब्लॉगिंग उसको सब्सक्राइब करो भाई। हेलो दोस्तों, तो आज बाज़ार में से आ चुके हैं अपन और आज थोड़ा पीसी पे बैठे हैं, तो पबजी खेलने की कोशिश करें अपन। जो पबजी है इस मोबाइल से कनेक्ट करेंगे इसमें और इस मोबाइल में खेलेंगे, स्क्रीन दिखाएंगे आपको। तो मैंने ज़्यादा कुछ किया नहीं, डायरेक्ट आपको दिखाने वाला हूँ डायरेक्ट। अच्छा 2-5 दिन में यूज़ करें आज पीसी को, ये करना भी चाहिए। अगर लिया है गेमिंग के लिए तो प्ले भी करते हैं, इन्जॉय करते हैं। तो Don't give up. Your teammates can still recall you. Help! Enemies ahead! Enemies ahead! की छत है। Mark the location. Mark the location.